hello everyone is our hi hello Pandit. তাই বললাম একটু মানে লাইভ করি তোমাদের সাথে একটু আহ কত কত বললো হয়তো মনটা একটু ঠিক হয়ে যাবে মনটা খারাপ হওয়ার কারণ হচ্ছে আমি একটা সিরিজ দেখছিলাম সিরিজটা ভালো লাগছিল হঠাৎ করে এমনটা এমন জায়গায় সিরিজটা স্টপ করে দিল মানে সেকেন্ড সিজনের জন্য আর কি আমাকে ওয়েট করতে হবে আর সিরিজটা হইচইয়ে হচ্ছে এত স্ল্যাং ল্যাঙ্গুয়েজ হইচইয়ের সবকটা মোটামুটি সিরিজে কি গল্প বাড়িতে একটা ছোট বাচ্চা আছে তার সাথে বসে না সে হয়তো খেলছে আর আমি হয়তো সিরিজটা দেখছি তো সেটা দেখা সম্ভব নয় মিউট করে দিতে হয় মাঝে মাঝে আর আমার হাজব্যান্ডকে কী বকে আমাকে কী বলবো তো শাশুড়ি শাশুড়িমার আমি দুজন মিলে দেখছিলাম তো শাশুড়ি মা আমার ছেলে দুজনে ঘুমিয়ে পড়েছে আমি কী করব মনটা করে শুয়েছিলাম তো আচ্ছা আপনার চহান স্পিকেন হিন্দি ওকে আচ্ছা তো ওইখানে অনেকে হিন্দিভাষী আছো তো সেই জন্য আমি হিন্দিতে কথা বলছি অ্যাকচুয়ালি ম্যাক এক সিরিজ দেখি जो कि होल में हो रहा था होल्शोल एक एक ऐप है जैसे कि अमेजन या तो फिर अमेजन जो प्राइम है आ, फिर ये जो अमेजोन प्राइम के जैसे और भी बहुत ऐप है जहाँ पर आप लोग बहुत सारे मूवीज सीरीज वगैरह देख सकते हो तो वो चो एक ऐसे ऐप है जहाँ पर आप बंगाली सीरीज़ देख सकते तो हो होचो में एक सीरीज हो रही थी इसका नाम है कालरात्रि जिन्होंने देखा बहुत अच्छा है बट इस सीरीज़ में ना बहुत स्लैंग लैंग्वेज है तो घर में मेरा एक बेबी है उसके साथ या तो फिर वो अगर खेलता रहता है उस टाइम में मैं अगर आ, ये सीरीज़ देखती हो मुझे ही बहुत ख़राब लगता है क्योंकि बहुत गंदी गंदी भाषाएं हैं इसमें बहुत गंदी गंदी वर्ड्स यूज़ किया है इस सीरीज़ में और होचे में और भी बहुत सीरीज़ है जिन जिन सीरीज़ों में बहुत ही स्लैंग लैंग्वेज यूज़ होता है बट सीरीज़ ऑल ओवर अच्छी होती है इसीलिए स्लैंग को अगर आप एक साइड में रखिए तो सीरीज़ की जो स्टोरी है स्टोरी अच्छी होती है ठीक है तो कल रात्रि भी एक ऐसी ही सीरीज़ थी जो कि इस को हम तीनों ने मिलके मतलब तो मेरे हस्बैंड मैं और मेरी हम तीनों ने मिलके स्टार्ट किया था तो दोपहर को स्टार्ट किया था रात को भी थोड़ा थोड़ा देखे थे हम लोग एक एप, एपिसोड शायद और आज मैंने दो एपिसोड देख के पूरा सीरीज ही ख़त्म कर दिया अब बोल रहे हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में इसकी एक नई सीज़न आने वाली है मतलब सीज़न टू बट पता नहीं कि अब ये कब आने वाली है तो सीज़न वन में पूरा जो स्टोरी है एंड नहीं हुई इसके लिए सीजन टू आने वाली है मतलब अपकमिंग कमिंग दिखा रहा है हुई जो में पता नहीं इस ईयर में कब आएगी तो इसीलिए थोड़ा मेरा मूड ऑफ था क्योंकि आ, अभी तो हो में अच्छी टाइप की स्टोरी वाला कुछ भी सीरीज है तो फिर मूवी नहीं है और जो भी है आ, वो सभी मैंने देख लिया है जैसे कि आ, एक सीरीज था जिसका सीज़न टू भी मैंने कंप्लीट कर ली है जो कि था लॉजा तो लॉजा वन था जो कि पहले साल मैंने पिछले साल में हुआ था सीजन वन और उसके सीजन टू इस साल में रिलीज हुई थी वो भी मैंने कंप्लीट कर लिया सेवन या सिक्स एपिसोड था शायद तो कंप्लीट कर चुकी हूँ मैं और एक बात मैं कहना चाहती हूँ तो ये आ, वो यही है कि आ, आप लोग जहाँ जहाँ से जो जो लोग देख रहे हो मेरा ये लाइव कहाँ कहाँ पर चौड़क जा हुआ है कमेंट पर ज़रूर बताना ठीक है तो मुझे ये भी मालूम है कि आप में से बहुत लोग बंगाली समझते हैं बहुत लोग हिंदी समझते हैं बट है, वेस्ट बंगाल में क्या हो रहा है अभी आ, मतलब आ, सभी संस्कृति के लोग यहाँ पर रहते हैं तो बंगाली हिंदी सभी आ, तो कभी कभी मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ कि मैं कौन सी भाषा में लाइव करूँ तो आज जैसे कि अविनाश चौहान ने बोला कि आप हिंदी में बात कीजिए तो इसीलिए मैं आज हिंदी में बात कर रही हूँ नहीं तो मैं, मैं मैक्सिमम जितना भी लाइव होता है मैं बंगाली में ही बात करती हूँ तो यहाँ पर कुछ लोग आए हैं कुछ प्रोग्राम वगैरह होकर शायद इसीलिए हरी नाम हो रहा है और यहाँ क्या बोलो तो मतलब इतना मच्छर है यहाँ पर मेरे बेटा और सासू दोनों तो ही सोए हैं गर्मी भी बहुत है इस टाइम में मतलब तो नेट वग़ैरह ट के सोना बहुत ही डिफ़िकल्ट लगता है सफोकेशन होता है मैं तो एकदम तो नेट लगा के सो नहीं पाती हूँ कभी कभी मुझे बहुत प्रॉब्लम फील होती है तो पंखा भी चल रही है आप लोग शायद सुन पा रहे हो थोड़ा थोड़ा हरी नाम जो कीर्तन होता है वही पर पास में हो रही है आ ओके एक्चुअली यहाँ पर एक दादी का देहांत हो चुका है कुछ दिन पहले तो उनके घर में ही ना का काम हो रहा है तो बंगाली में क्या होता है श्राद्ध के फर्स्ट डे के फर्स्ट डे में कुछ रिचुअल्स रहता है जिनमें कलकत्ता से हो हैं हम तो कुछ रिचुअल्स रहता है जिन्होंने में ये लोग हरी नाम वगैरह करते हैं जो कि शाद का जो काम होता है उनके लिए बहुत ही शुभ माना जाता है तो इसीलिए ये किया जाता है पता नहीं मेरा हिंदी कैसा है आज पता नहीं अगर मैं कुछ उठ पटाइंग तो फिर भूल भाल कुछ बोल रही हूँ तो उसके लिए पहले से सॉरी क्योंकि बहुत दिन हो चुकी है मैं हिंदी में किसी से भी बात नहीं करती हूँ और मूवी वगैरह सीरीज वगैरह हिंदी में देख तो लेती हूँ बट यहाँ पर ना मैक्सिमम लोग बंगालीज है तो इसीलिए बंगाली में ही हम सभी बात करते हैं ठीक है और हिंदी भाषी जो लोग यहाँ पर बहुत कम रहते हैं और जो भी रहते हैं जैसे कि मेरे बेटे का स्कूल में कुछ पेरेंट्स आते हैं उनके बेटे भी इसका स्कूल में पढ़ते हैं बेटा बेटी जो भी हो तो उनके पेरेंट्स हिंदी में बात करते हैं कभी कभी आ, तो मैं बोल लेती हूँ बट पता नहीं आज थोड़ा आ, कैसा कैसा हो रहा है हिंदी तो जो भी हो अभी मैं बेंगाली में जा रही हूँ आप में से जिन लोगों को प्रॉब्लम होगा तो आप थोड़ा तो एडजस्ट कर लीजिए क्योंकि कलकत्ता में अगर आप रहते हैं तो थोड़ा बहुत तो आप भी बेंगाली समझ ही जाते हैं है ना तो जा ही हो बांग चले आशी तो जो बोल रहा मैं कि इन्हें एक जो की मारा गया तो तारी श्रदीर्चू ওই হরিনামের জন্য এসছে আর কি পুজো টুজো যেমন হয় আর কি শ্রাদ্ধের কাজ আর কি তো সেটাই উপলক্ষেই এখানে সব গেল ওটাই আর কি তো তোমরা এখন তিনজন লাইভটা দেখছো জানি না কারা কারা দেখছো কোথা থেকে দেখছো লাইফটা দেখার জন্য অনেক ধন্যবাদ কারণ রেগুলার ওয়াইজ আমি এখন কোনো ব্লগ দিতে পারছি না কিছু কিছু কাজের জন্য ব্যস্ত আছি সত্যি কথা বলতে তার জন্য খুব সরি চেষ্টা করছি যত তাড়াতাড়ি সম্ভব নতুন কোনো ব্লগ দেওয়ার অ্যাকচুয়ালি কনটেন্ট আছে কিন্তু সেটাকে না এডিট করে যে দেবো সেই কী বলবো সাহস বলো বা সময় বলো করে উঠতে পারছে না মানে এখন যেমন করলে করা যেতে পারে তো ওই যে আমার মনটা একটু কেমন করছিলো ভালো লাগছে না তো সেই জন্য একটুখানি লাইভে চলে আসি তো আমাদের সাথে একটুখানি কথা বলি তোমরা প্লিজ পারলে একটুখানি আমাকে সাপোর্ট করো আমার লাইভে একটুখানি কমেন্ট করো যাতে আমার ভালো লাগে আর কি তো সকালের দিকে বেশ ভালোই হাওয়াটা হওয়ার আজকে এখন আমার কী হয়ে যায় না প্রচণ্ড রোদ তো সাড়ে চারটে পাঁচটা অব তো এরকম গরম গরম ভাব থাকে রাতের দিকে হাওয়া দেয় আবার কিছু সময় পর হাওয়াটা থাম থেমে যায় আবার একই সেই তো তোমরা তিনজন কারা কারা কোথা থেকে দেখছো অবশ্যই একটুখানি কমেন্ট করে জানিও যাতে আমার বুঝতে আর কি সুবিধা হয় প্রথম প্রথম আমার লাইফটা করতে কেমন একটুখানি লাগতো বাট এখন ঠিকঠাকই মনে হয় তার কারণ আমি মনে করি যে তোমরা তিনজন যারা দেখছো এখান থেকে দেখছো নিশ্চয়ই আমার চ্যানেলটাকে ফলো করো বা চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করেছো আর হ্যাঁ আমার একটা দোষ আছে সেটা আমি অবশ্য স্বীকার করি যে আমি নোটিফিকেশান না দিয়ে হুটহাট করে চলে আসি কোনো কিছু বলি না যে আজকে আমি সন্ধে সাতটা বা রাত আটটা নাগাদ লাইভে আস ওরকম কিছু বলি না তো সেটার জন্য আমি খুবই দুঃখিত মানে সেটা আমার মনে হয় সবসময় জানিয়ে আসাটাই উচিত তার কারণ অনেকে এমন আছো যারা কি লাইভটা আর দেখতে পাও না সঙ্গে সঙ্গে তোমাদের কমেন্টগুলো আমি সঙ্গে সঙ্গে রিপ্লাই করতে পারি না পরে তোমরা যারা লাইভটা লাইভটা দেখো তো সঙ্গে সঙ্গে পরে বা আমি দেখতে পাচ্ছি না বাট ফিল হয় যে হ্যাঁ তোমরা আমার সাথে আছো তোমরা কোনো কিছু কমেন্ট করলে আমি সেটা রিপ্লাই করলে মনে হয় যে হ্যাঁ তোমাদের সাথে আমি কথা বলছি ঠিক আছে এরকম একটা ফিলিং হয় তো পরে যখন তোমরা লাইভটা দেখবে তখন কমেন্ট করার ইচ্ছে থাকলো জাস্ট কমেন্টের আমি রিপ্লাই দিলাম বাট মনে হয় এই ব্যাপারটা হয় না যে তোমরা আমার সাথে আছো বা লাইফটা এক্ষুনি দেখছো এই ব্যাপারটা তখন আর থাকে না এই হচ্ছে কথা একজন লাইক দিয়েছো থ্যাংক ইউ লাইকটা দেওয়ার জন্য এরকম ভাবে সাপোর্ট করেছেও আজকে হচ্ছে বৈশাখের দ্বিতীয় দিন এখন থেকেই দাবদাহ দাহ গরম তো সকালের দিকে তো আমি এক্সপেক্ট করেছিলাম যে বৃষ্টি হবে হয়তো বাট মনটাকে ভেঙে দিল বৃষ্টির কোনো দেখা দিল না আর কি করা যাবে একটুখানি তোমরা দাঁড়াও আমি একটা কাজ করে নিই তারপর তোমাদের সাথে আবার আমি কথা বলবো অবশ্যই তো আবার ফিরে আসলাম তো চলো এখন মত এটুকুই যাচ্ছে তুমি যদি কথা বলছি যদি পারি তো পরে সন্ধ্যা নাগাদ আবার আসবো লাইভে আর তোমরা যারা আমার লাইভ এত সুন্দরই দেখছিলে তাই সকলকে অনেক অনেক ধন্যবাদ এরকমভাবে আমাকে সাপোর্ট করতে থাকো আমার কী বলবো একটা কলও আসছে তো চলো এখন এর মধ্যে টাটা বাবা সকলে ভালো থেকো Ta-da!